अस्सलाम वालेकुम। आप लोग सब कैसे? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ स्पेशल कोफ्ते। इसे आप एक बार बनाएंगे और एक बार खाएंगे तो बार बार खाएंगे इसे। मुझे उम्मीद है कि आपको ये ज़रूर पसंद आएंगे। हम कोफ्तों की दो स्टेप बनाएंगे। सबसे पहले हम पहला स्टेप स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने एक बराबर साइज़ की प्याज ले ली थी और इसमें हमने चॉप कर लिया इसे। ये हाथ वाला चॉपर है, इसे बहुत ही अच्छी तरीके से हर चीज़ इसमें अच्छे तरीके से चॉप हो जाती है। ये देखें प्याज, इसे हमने चॉप कर लिया है। अब हम इसे कीमे में शामिल कर देते हैं। कीमा हमने 1 किलो कीमा लिया है, बीफ का कीमा लिया है। पहले हम प्याज को प्याले में डाल देते हैं और अब हम इसमें कीमा शामिल कर देते हैं। 1 किलो हमने कीमा लिया है। साथ में हमने पुदीना लिया है, 1 गड्डी पुदीना, इसे हमने चॉप कर लिया था। 1 खाने का चम्मच भर के कुटी हुई लाल मिर्चें और 4 अदद हमने हरी मिर्चें पीस ली थी। लहसुन अदरक का पेस्ट 1 खाने का चम्मच भर के। ज़ीरा 1 चाय का चम्मच और 1 खाने का चम्मच सूखा धनिया। हस्बे ज़रूरत नमक। मिर्चें और नमक आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 चाय का चम्मच गरम मसाला हम लेंगे। गरम मसाला भर के नहीं लेना है। इसे हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं। आपने जब कीमा लेना हो बाज़ार से तो आपने कीमा जब भी मशीन से निकालना हो, आपने पहले गोश्त को कीमे वाले को कह दे कि पहले हमें गोश्त धो कर दे, फिर कीमा निकालना। इस तरह फिर कोफ्ते टूटते भी नहीं हैं और बहुत ही अच्छे कोफ्ते बन जाते हैं। क्योंकि जब कीमा घर लाया जाता है और धोया जाता है तो इसमें नमी रह जाती है, तो उससे कोफ्ते काफ़ी टूट जाते हैं फिर। आप जब भी कबाब बनाना हो या कोफ्ते बनाने हो तो आप इसी तरीके से कीजिएगा। हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया। अभी हम सेकंड स्टेप स्टार्ट करते हैं। ये हमारे ग्रेवी के लिए हमने मसाले वगैरह ले लिए हैं। सबसे पहले हमने एक प्याले में धनिया और पुदीना काट के रख दिया है। 2 गड्डियाँ पुदीने की थी, 2 गड्डियाँ धनिया की थी और थोड़ी-सी मैंने हरी मिर्ची डाली है, ज़्यादा नहीं डाली है, 2 से 3 अदद। और 4 अदद हमने टमाटर पीस लिए थे। 2 अदद बड़े साइज़ की प्याज लिए हैं हमने। ये अदरक हमने अलग से ली है, इसे फिर मैं आपको बाद में बताती हूँ। और 1 खाने का चम्मच भर के लहसुन अदरक का पेस्ट है और 1 खाने का चम्मच गरम मसाला, 1 खाने का चम्मच सूखा धनिया, 1 चाय का चम्मच भर के लाल मिर्चें हम लेंगे और 1 चाय का चम्मच भर के कौमा मसाला लेंगे। आधी चाय का चम्मच हम हल्दी लेंगे। ये सारे मसाले हम सेकंड स्टेप में इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम धनिया ले लेते हैं, पुदीना है, इसमें हरी मिर्च है। अब मैं हरी मिर्चें कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मैंने बच्चों की वजह से ज़्यादा नहीं रखी हैं। इसमें हम अदरक शामिल कर लेते हैं। ये देखें, अदरक को हमने इतने छोटे छोटे पीसेस इसके कर लिए थे। इस तरह आपने कर लेना है इसे। और इसको अभी हम जो है धनिया और पुदीने के साथ मिक्स करके रख देंगे साइड पे। इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। और अभी हम अपनी कीमे की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम कोफ्ते बना लेते हैं। पहले अपने हाथ को अच्छी तरीके से गीला कर लेना है। कोफ्ते मैं आपको 3 तरीके से बनाना सिखाऊंगी, आपकी मर्ज़ी है। आपको जो सा तरीका भी इजी लगे आप उसी तरीके से बना लीजिएगा। ये देखिए, पहले इस तरह आपने अच्छी तरह से गोल कर लेना है, फिर इस तरह फैला लेना है हाथ में अच्छे तरीके से। और फिर जो हमने ये मटेरियल तैयार किया था धनिया पुदीने का और इसमें हमने अदरक शामिल किया था, इसको आपने अंदर फिलिंग कर देनी है इसकी अच्छी तरीके से। ये बहुत ही मज़ेदार कोफ्ते होते हैं। इसकी अच्छी तरीके से आपने फिलिंग कर देनी है। ये जो हमारा कोफ्ता तैयार हो गया है,
अभी मैं आपको सेकंड कोफ्ता बनाना सिखाती हूँ। ये देखिए, ये छोटे छोटे पेड़े आपने इसके बनाने हैं। देख रहे हैं आप हाथ में, इस तरह करके बिल्कुल छोटे छोटे 2 पेड़े आपने बनाने होंगे इसके। इस तरह फिर धनिया वगैरह इसमें डाल दें और फिर दूसरा पेड़ा बना लें। इस तरह हाथ पे फैला लें और इस पे रख दें। अभी हम इसको अच्छे तरीके से बंद कर देते हैं। आहिस्ता आहिस्ता हम इसे बंद करते रहेंगे और फिर इसको हम कोफ्ते की शक्ल दे देंगे। ये देखिए, इस तरह गोल बन जाएगा खुद ब खुद। ठीक है, अपने हाथ को बार बार गीला करना है, इससे कोफ्ते बिल्कुल अच्छे तरीके से बन जाते हैं। और ये तीसरा कोफ्ता हम बनाने जा रहे हैं। ये फिर आपने पहले कीमा हाथ में उठा लेना है, छोटा पेड़ा उठाना है आपने। इसको फैला लेना है और इस पे हम ये धनिया वगैरह डाल देते हैं। और फिर आपने ये देखें, इस तरह थोड़ा थोड़ा करके कीमा ले लें और इसके ऊपर रखते जाएं। बस इसको आप कोफ्ते की शक्ल दे दीजिएगा। इसमें से आपको जौन सा तरीका भी इजी लगे आप उसी तरीके से अपने कोफ्ते की फिलिंग कर लीजिएगा। आपने देखा, हमने कोफ्ता में ना अंडा इस्तेमाल किया, ना तो हमने बेसन इसमें इस्तेमाल किया, ना ही हमने सफ़ेद चने इसमें इस्तेमाल किए, उनका पाउडर कुछ भी नहीं इस्तेमाल किया। आप देखना, ये आगे जाके देखें किस तरह से मज़बूत कोफ्ते बनते हैं। इसमें किस तरह से मज़बूती आती है इन कोफ्तों में। बस एक एक करके मैं सारे कोफ्ते तैयार कर लूँगी। और आपने ये वीडियो स्किप नहीं करनी है, आपने ये वीडियो पूरी की पूरी देखनी है। एक एक पॉइंट मैंने दिखाना है आपको इसका। वो इसलिए कि इसमें बहुत सारे लोग, कुछ लोग गलतियाँ कर जाते हैं, वो गलतियाँ मैंने आपको दिखानी है। इसीलिए ये वीडियो मैंने कुछ लंबी बनाई हुई है आप लोगों के लिए। हमने एक देगची ले ली है और इसमें हमने इस पे ज़रूरत तेल शामिल कर लिया है और 1 खाने का चम्मच हमने गरम मसाला शामिल कर दिया। अभी हम इसको थोड़ा सा सेक लेते हैं। प्याज को हमने पीस लिया था। अभी हम इसे फ्राई करते हैं। इसे हम इतना फ्राई करेंगे प्याज को कि इसमें हल्का सा गुलाबीपन आ जाए। ज़्यादा हमने इसको फ्राई नहीं करना, ब्राउन नहीं करना हमने इसको। और आंच बिल्कुल हमने स्लो रखनी है, स्लो आंच पे हमने इसे फ्राई करना है। क्योंकि आप अगर बराबर आंच रखेंगे तब भी ये जो प्याज होती है ना, पीसी हुई प्याज, ये साइडों से लग जाती है ना, जल जाती है। तो इसीलिए हमने इसको स्लो आंच पे पकाना है। और अभी हम अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल कर देते हैं और इसी थोड़ी देर हम फ्राई करेंगे। और अभी हम इसमें टमाटर शामिल कर देते हैं। टमाटर को भी हमने अच्छे तरीके से भून लेना है। ये सारी चीज़ें हमने अच्छे तरीके से भूननी है। मसालों को, टमाटर को, प्याज को अच्छे तरीके से हमने इनको भूनना है। अभी मसाले शामिल कर देते हैं। लाल मिर्चें हमने शामिल कर दी हैं, धनिया, सूखा धनिया, हल्दी, कौरमा मसाला, इसको अभी हम अच्छे तरीके से भून लेते हैं। और अभी इस पर ज़रूरत नमक, और साथ ही में हम दही 1 प्याला शामिल कर देते हैं।
दही शामिल करते वक्त हमने आंच बिल्कुल इसकी स्लो रखी हुई है, ताकि हमारी ये जो दही है इसमें दाने वगैरह ना बन जाए। अभी हमने इसे अच्छे तरीके से फ्राई करना है। 15 मिनट हमने इसे अच्छे तरीके से फ्राई करना है। बाकी पानी शामिल कर देते हैं थोड़ा सा, और बाकी अभी फिर से फ्राई करते हैं। और साथ ही में मैंने चिकन पाउडर शामिल किया है, 1 चाय का चम्मच। अगर है तो ठीक है, अगर नहीं है तो स्किप कर दें। 3 गिलास पानी हमने शामिल कर दिया है। ये 3 गिलास पानी जब मैंने शामिल किया है, इसका मैं आगे चलकर आपको राज़ बताती हूँ कि ये मैंने क्यों शामिल किया हुआ है इसमें। इसे अच्छी तरीके से गर्म कर लेते हैं। जैसे इसमें उबाल आ जाए तो हम इसमें कोफ्ते शामिल कर देते हैं। एक एक करके हम सारे कोफ्ते इसमें शामिल कर देंगे। अब इस स्टेप को अब गौर से देखिएगा। देखें, कुछ लोग जो होते हैं ना, कोफ्तों में पानी पहले से ही शामिल कर देते हैं, ज़्यादा पानी शामिल कर देते हैं, तो उस वजह से लोगों के कोफ्ते टूटना शुरू हो जाते हैं। हम लोगों ने कोफ्तों को फ्राई नहीं किया है। आप जब कोफ्तों को फ्राई करते हैं और फिर ग्रेवी में शामिल करते हैं, तो उससे कोफ्तों का अच्छा जायका बिल्कुल नहीं निकलता है। ये देखें, कोफ्ते अच्छे खासे डिप हो चुके हैं पानी में। इससे हमारे कोफ्ते टूटेंगे। अगर हम इतना पानी डालेंगे कोफ्तों में तो हमारे कोफ्ते टूट जाएंगे। 10 से 15 मिनट के अंदर अंदर हमारे कोफ्ते टूटना शुरू हो जाएंगे। तो अभी हम इस तरह करते हैं, इसका पानी वापस थोड़ा निकाल लेते हैं। ये जी हमने पानी वापस निकाल लिया है, और इस दौरान हमने कोफ्तों को 15 मिनट के लिए थोड़ा सा छोड़ दिया था। जब आप देगची में कोफ्ते शामिल कर दें, तो आपने उस टाइम तक कोफ्तों को बिल्कुल 15 मिनट तक नहीं हिलाना है। ठीक है, जैसे ये सेट हो जाते हैं, और ढक्कन भी आपने बिल्कुल नहीं रखना होता है। जैसे ये सेट हो जाए 15 मिनट के बाद, फिर आपने इसको चम्मच से हिलाना है। ये देखिए, ये वाला कोफ्ता ये थोड़ा सा डैमेज हो चुका है। वो इसलिए क्योंकि हमने पानी इस्तेमाल किया था। बस आपने इतना पानी रखना है। देखें, कोफ्तों के बराबर आपने थोड़ा सा पानी रखना है, क्योंकि हम पानी फिर बाद में इस्तेमाल करेंगे। जैसे ही कोफ्ते हमारे सेट होना शुरू हो जाते हैं, फिर हम इसमें पानी इस्तेमाल करते हैं। और अभी मैं आपको थोड़ा सा करीब से दिखाती हूँ। ये देखें, ये वाला कोफ्ता देखें, ये डैमेज हुआ है, मगर ये इंशाल्लाह आखिरी दम तक टूटेगा नहीं। ये वाला, ये दोनों डैमेज हो चुके, और ये देखें बाकी सारे कैसे साबित हैं। बिल्कुल बाकी एक कोफ्ता भी नहीं टूटा। ठीक है ना, आपने कोफ्तों में बिल्कुल पानी ज़्यादा नहीं डालना है। जितना मैंने अब बताया है इतना ही पानी शामिल करना है। और अभी हम कोफ्तों को करीब कर लिया है मैंने सारे कोफ्तों को। आपने ये मेरी तरीके से बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि मुझे इसके साथ ट्रिक आती है। आपने नहीं करना इस तरह। और कभी अगर पानी ध्यान में ना रहे और ज़्यादा हो जाए, तो आपने फ़ौरन से पानी निकाल लेना है। आपने 15 मिनट स्लो आंच पे इसे रखना है। और अभी मैं आपको कोफ्ता चेक करके बताती हूँ। जो सा कोफ्ता जो ये डैमेज हुआ है ना, मैं ये चेक करके आपको दिखाती हूँ। ये ये देखें, इसमें ये देखें कितना मज़बूत है। इसमें कितनी अच्छी खासी मज़बूती आ चुकी है। इंशाल्लाह ये टूटेगा नहीं। ये इसलिए कि हमने 15 मिनट इसे छोड़ दिया था। बिल्कुल कोफ्तों को हिलाना नहीं है। आपने 15 मिनट के लिए कोफ्तों को बिल्कुल छोड़ देना है। एक ये वजह भी है इसकी, और दूसरा ये था कि कीमा मशीन से निकालते वक्त हमने कीमा पहले से ही धो लिया था। इसमें बिल्कुल पानी वगैरह नहीं है, तो इसे हमारे कोफ्ते बिल्कुल नहीं टूटे। और अभी हम इसमें बाकी पानी शामिल कर देते हैं जो सा हमने इसका निकाल लिया था। और अभी हम कोफ्तों को गलाने के लिए रख देंगे, ताकि इसमें गोश्त में से जो सा इसका जायका है गोश्त में अच्छी तरीके से ग्रेवी में निकल आएगा। इस तरह कोफ्ते बहुत ही मज़ेदार होते हैं। और अगर आप फ्राई करके ग्रेवी में शामिल कर देते हैं, तो उन कोफ्तों का बिल्कुल जायका नहीं होता है। अभी हम इसको गलाने के लिए रख देंगे।
जैसे ही हमारे कोफ्ते गल जाते हैं हम आपसे आके फिर मिलते हैं। ये जी हमारे कोफ्ते बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, अच्छी तरीके से गल चुके हैं। ये आपकी को उसकी ग्रेवी नज़र आ रही है, देखें कितनी पतली-पतली है। और ये ट्रिक आपको कोई नहीं बताएगा कि ये इस ग्रेवी को थिक करने के लिए हमें क्या करना है। तो हमने सबसे पहले आटा ले लिया था, 1 खाने का चम्मच भर के हमने आटा ले लिया है। उसको पानी में अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया था हमने। अभी हम इसको ग्रेवी में शामिल कर देते हैं ताकि हमारी ग्रेवी थिक हो जाएगी और इस तरह हमारे कोफ्ते बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। अभी हमने इसको 10 मिनट पकाना है। कोफ्ते देखिए कितने अच्छे तरीके से टाइट हो चुके हैं, बिल्कुल चम्मच हिलाने से नहीं टूट रहे हैं। ये कोफ्ता जो था हमारा, मैंने कहा था ना आखिर तक ये नहीं टूटेगा इंशाल्लाह। इसमें अच्छे तरीके से मजबूती आ चुकी है। अभी हम धनिया और मिर्चें शामिल कर देते हैं और थोड़ी देर इसको दम पे रख देते हैं। ये जी हमारे कोफ्ते दम हो चुके हैं। जो मिर्ची और धनिया हमने शामिल किया था, इसका भी अच्छा जायका और खुशबू आ रही है, बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसकी। और अभी हम इसमें अंडे शामिल कर देते हैं। अंडे कुछ लोग जो है वो स्मेलिंग को आती है अंडों की, तो वो उस टाइम इसमें शामिल करें जब आपने कोफ्ते निकालने हों और सर्व करने हों, उस टाइम शामिल कर दें। हमने 5 मिनट पहले इसमें शामिल कर दिए हैं और अच्छे तरीके से मिक्स करते हैं। 5 मिनट के बाद हम इसको सर्व कर देंगे। ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये कोफ्ते बहुत ही मज़ेदार और स्पेशल कोफ्ते हैं। ये देखिए माशाल्लाह कितने अच्छे लग रहे हैं। इन दोनों की जोड़ी कितनी अच्छी लग रही है, अल्लाह सलामत रखे इनकी जोड़ी को। बस जी हमारे कोफ्ते बिल्कुल रेडी हैं और अभी हम इसे डिश आउट कर लेते हैं। इसे हम डिश आउट कर लेते हैं और एक स्टेप इसका बाकी है, मैं आपको दिखाती हूँ। आखिरी स्टेप में हमने इसके साथ और क्या करना है। ये जी देखिए हमने सारे डिश आउट कर लिए हैं। अभी हमने ये जो इसका तेल था हमने पहले से निकाल लिया था। ये जब आपने सर्व करना हो उस वक्त आप ये तेल शामिल कीजिएगा। देखिए इसकी कितनी खूबसूरत लुक आ रही है। ये जी हमारे कोफ्ते बिल्कुल रेडी हैं और आपको तेल नज़र आ रहा होगा, इसके ऊपर तेल कितना अच्छा लग रहा है। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपको ये कोफ्ते कैसे लगे और जो मैंने आपको कुछ टोटके बताए थे वो आपको कैसे लगे। और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।